हेलो गाइस, ये मेरा यूट्यूब का सेकंड ब्लॉग वीडियो है। आज होली है गाइस, आपकी होली। हम जा रहे हैं कोरापुट, वहाँ पे एक वाटरफॉल है, वहाँ पे हम जा रहे हैं। ठीक है, तो 4-5 दोस्त जा रहे हैं, तो 3 बाइक जा रहे हैं हम दोनों। तो भाई अभी टाइम बजा है 11:40। तो यहाँ पे 30 किलोमीटर डिस्टेंस। तो अभी जा रहे हैं, तो बाइक चला रहे हैं भाई। चार जन गाड़ी में लेंगे। तो भाई देखो थोड़ा आगे 15-20 किलोमीटर होगा पीछे रह गए। रास्ता थोड़ा खराब है, गाड़ी दिक्कत है।
वर्क पर अपना तो थोड़ा यहाँ पे पहुँच ठीक है। नहीं वीडियो